ये मेला बन चुका बिलाडो। उनसे बाहर निकाल उसको। प्यार करता उसको। बुलम दे होता है। ये वंशु ने पा दे दी उसको। ऐसा मैं तो 2 दिन में मार देगा उसको वंशु। अभी लेंगे भी रुक जा। चुप रहा है। कौन करने कर पे सामान ये छोटा डॉगी का बच्चा और इसको ना बहुत ही परेशानी है इसको पालने में भी। और ऐसे पिलाते हैं हम इसको दूध। ये छोटा सा निप्पल ला रखा है इसके लिए और तब पी रहा वो दूध। अभी तो मतलब आधे महीने का है ना, 1 महीने का नहीं हुआ ना, 1 महीने का भी नहीं हुआ है यार। आइस पालेगा इसको, है ना, अपनी बहन की तरह। सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार और नमस्ते। मेरा नाम है हेमा नेगी। मैं हेमा नेगी स्वागत करती हूँ आपका अपनी नई वीडियो में। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और आज की वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ मैं शाम के 5 बजे से। और अभी हम बैठे हैं अपने बरामदे में। और मौसम ना सुबह से दिन में सुबह से तो बारिश हो रही थी। मम्मी सुबह से तो बारिश हो रही थी, दिन में अच्छी सी धूप खिल गई थी और फिर से ना मौसम ख़राब होने लगा। पीछे आप देख रहे होंगे फिर से अंधेरा अंधेरा हो गया। तो वंश के लिए हमने एक छोटा सा डॉगी ला रखा है। कब से बोला था कि मेरे को छोटा बच्चा डॉगी का चाहिए और कल ले आए हम उसके लिए। तो अभी मस्त करके उसके साथ खेल रहा है यहाँ पे वंशु। तो मैं दिखाती हूँ। खेल रहा वंशु अपनी डॉगी के साथ। वंशु क्या नाम है उसका? बिलाडू। पकड़ दो उसको। कैसे पकड़ने? ये मेला बन चुका बिलाडो। उनसे बाहर निकाल उसको। प्यार करता उसको। बुलम दे होता है। ये वंशु ने पा दे दी उसको। ऐसा मैं तो 2 दिन में मार देगा उसको वंशु। वंशु सुला दे उसको जरा। लोरी की धुन सुना उसको। लोरी की धुन सुना उसको। सुन सुन नन्हे लो रंदे वंशु को रंदे वे मैं वंशु कांचू डॉगी कांच मस्त मस्त छे। ओ ये देख सकते हो आप मौसम फिर से कितना भयंकर हो गया और काले काले बादल आ गए। इसका मतलब बारिश होने वाली है थोड़ी देर में। बहुत ही ज़्यादा भयंकर हो रखा मौसम। और वंशु भी यहाँ पे मजे से खेल रहा अपने डॉगी के साथ। वंशु खेल ले उसके साथ, हाँ ठीक है। हाँ बहुत ही खतरनाक हो गया मौसम भी हमारा। शाम का व्यू थली सैंड का। ये छोटा डॉगी का बच्चा और इसको ना बहुत ही परेशानी है इसको पालने में भी। और ऐसे पिलाते हैं हम इसको दूध। ये छोटा सा निप्पल ला रखा है इसके लिए और तब पी रहा वो दूध। अभी तो मतलब आधे महीने का है ना, 1 महीने का नहीं हुआ ना, 1 महीने का भी नहीं हुआ है यार। आइस पालेगा इसको, है ना, अपनी बहन की तरह। सामान टूटनी चार हम टूटू ना नीचे तुम बाद में जान में ना हैंग लिया तुम भैया तुम बाद में जान में भी ना तुम दे दिया तुम ये तो वो फिर टाइम है इन्हीं लेना
और मैं बाद में सामान ठीक में और काम क्या मुई तो ठीक ठाक मैं बड़े सोच नहीं तू बोलना तो बताया था रेट तो वही सामान लो तुम दे दे सीधा गाना सामान को बोला हम मिल के बोलो ना अरे तुम्हारे नहीं तुम दिन का हमें वही साबुत बोलना पूजा को जाना ना कैसे देना अगर जे छान अगर उन दिन हो तो तब तुम बड़े से ले अगर उन और दिन हो तो तब तो बोल यार ती सोचते हो माजे कौन की कांडा लगे कौन रुको अभी लेंगे भी रुक जा चुप रहा कौन हमने कर पे सामान रख के चल हम पार देख लेते और देख मटे नहीं मुंह बंद करो हम पार देख लेते हां वो छुए तो जाए हां इन सेटली जाने साला कौन कर जो ये चल ले यहाँ मम्मी जो तेर मम्मी तो दर्जन कौन कहे कौन हमारे समथिंग से मैं डब्बा आना तो डब्बा सही रुको दे दे उसको गुब्बारा में तेरे को दूसरा दिला दे एक काम कर और कुकी इधर आ तो कुकी हाँ जाओ कर मत जाओ ये साइज टिच की बड़ दे हाँ बेटा हाँ मीडियम क्या हाँ नेल पेंट एक मेहंदी की क्या देना रे नेल पेंट रख दो। ये तेरे घर में है वो ये एक मंगलसूत्र घर में मंगलसूत्र घर में ना नेल पेंट वैरायटी रखना आए रेड कौन ये कौन कौन हाँ मम्मी देखना रबड़ है वो ओ माता जी मम्मी ये है मम्मी ये ना अभी देखेंगे देखना जरा इधर आना मंगलसूत्र देखना अरे मैं क्या देखा तो पता तो चल क्या देखो मंगलसूत्र ये अच्छा लग रहा है कोई भी ले ले यार अच्छा किसी को लेना क्या प्राइस है क्या चीज इतना जान तो सिंगार दान के लिए वो तो सस्ता से ले ले कोई ये तो महंगा ये नहीं हाँ ये तो रखो कितना ये कहीं नहीं होगा ना पता रंग कोई हाँ और पायल बिछो पायल बिछ भी दे नहीं नहीं पाए हां और लिपस्टिक दे वैसे सिंदूर होता है सिंदूर दिया जो लिक्विड ना और इधर में है छोटा ही देगा कौन अगर मां हाँ जी क्या चले चलाओ बाबू चढ़ाओ मत बाबू आपके पास है ये अरे तो छोटे बच्चे थोड़ा बीच पे गए और कुछ कुंडल उंडल हाँ ये में एक जोड़ी एक कुंडल है क्या ये छोटा बाबू है हाँ खाते कंगे 3 4 5 6 कंगे ये वाला लग रहा चाहिए दे रही हूँ क्या चाहिए वो गुनगुन तो 4 दिन में चले गए बेकार नहीं ये नहीं यहाँ पे तो झुंझुने के लिए कह रहा वो अच्छा झुंझुना पूरा सेट ऑन वो झुंझुना चाहिए उसको ये वाला। अच्छा वो क्या कौन दिला ये डाउन हो रहा है ना बादाम तेला छोटी वाली सी बड़ी वाल है नहीं ये वाला
हाँ बेटा। अच्छा अच्छा दिला रही हूँ, अभी दिला रही हूँ। दिलाना क्या रुक जा। चाहिए? हाँ दोनों दिला तो रही हूँ, रुक गुड़िया, अब गुड़िया का तू क्या करेगा भाई? हाँ कितने साल तू? ये 3 साल। तीसुर अभी लाइयो ना इधर ये तुम्हारा छोड़िए, ये देखे, ये तो वो है नव नीली कर्मठ जय दिन चलो बैठ हट बुड़ का जब चलो सब ले जा। यार लोड तो पता नहीं टिकट नहीं लेना बेटा ये यार, कुछ छोटे छोटे बेबी यूज करते हैं। अच्छा अच्छा पापा पे पूरा सेट थोड़ा बंद उठो। चाह वो अब जो नहीं तो दाना अरे वो दूसरा थोड़ा जो मैं चाह वो अब जो नहीं दाना में नीचे बनी जाता बच्चा वो भी जो नहीं पूरा सेट छोटे छोटे खान जो बेटा वो छोटे छोटे बच्चों का है बस। अच्छा अच्छा ये मैं 4 पैसे वो देखो